हरे भरे पेड़ पर एक चंचल तोता रहता था और नीचे उसी पेड़ की जड़ में एक फुर्तीली गिलहरी। दोनों की रोज मुलाकात होती, पर तोता हमेशा मजाक में गिलहरी को धीमी कहकर चिढ़ाता था। एक दिन तेज तूफान आया। हवा ने डालियों को हिला दिया। तोता उड़ नहीं पाया और डर गया। गिलहरी तुरंत दौड़ी और उसे अपने बिल में छुपा लिया। तूफान थमने पर तोता बोला, तुम तो मुझसे कहीं तेज और दिल से मजबूत निकली। उस दिन से दोनों ने सीखा कि किसी को उसकी गति से नहीं, उसके दिल से परखा जाता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।